गाइस मेरे पास मेरा भाई आता है और बोलता है कि ये वाला स्पीकर चल नहीं रहा है, इसे चलाकर बताओ। तो चलो तो गाइस इसको चलाकर देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो गाइस देख सकते हो मैं इसको अंदर लेकर आ चुका हूँ और गाइस अभी आप फ्रंट से इसका लुक देख सकते हो जो कि बहुत ही बढ़िया लग रहा है। गाइस अभी आपको देखने में गाइस ये ठीक ठाक लग रहा होगा क्योंकि गाइस मैंने इसको ऐसे ही बना दिया है, इसको बिल्कुल भी एयर पैक नहीं करा है। तो चलो तो गाइस को फटाफट से चेक करते हैं। वैसे तो गाइस मेरे को स्पीकर सही लग रहा है और स्पीकर में कोई कमी नहीं लग रही। तो गाइस देख सकते हो इसको चलाने के लिए मैं एम्पलीफायर लेकर आ चुका हूँ और गाइस मैंने इस एम्पलीफायर को भी घर पर ही बनाया है और पीछे से आप इसका लुक देख सकते हो। चलो तो इसको चला कर देखते हैं। और इसको चलाने से पहले गाइस अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो गाइस देख सकते हो मैंने इसका पूरा सेटअप कर लिया है और चलो इसको ऑन करते हैं। तो गाइस अभी हमारी एम्पलीफायर ऑन हो चुकी है, तो अभी आप सुन सकते हैं इसकी ऑडियो। तो चलो तो गाइस मैं फटाफट से एक सॉन्ग चलाकर देखते हैं। तो गाइस सॉन्ग चलाने से पहले गाइस मैं दोबारा बोल रहा हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि गाइस आपको भी पता है कि वीडियो बनाने में कितनी मेहनत लगती है। तो गाइस अभी आप सुन सकते हैं इसकी ऑडियो।